हेलो दोस्तों, हमारा यूट्यूब चैनल फैयाज मैकेनिकल में आपका स्वागत है। दोस्तों, स्प्लेंडर बाइक का स्टीयरिंग कैसे खोल लें इस वीडियो में आपको हम दिखाएंगे। दोस्तों, बहुत आसानी से स्टीयरिंग खोले, स्टीयरिंग का गोली छाड़ा ब्लेसर कैसे चेंज किया जाता है इस वीडियो में आपको हम दिखाएंगे। दोस्तों चलिए दोस्तों वीडियो में बने रहें। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों, प्लीज़। दोस्तों चलिए दोस्तों वीडियो चालू करें। चलिए दोस्तों, हमने स्टीयरिंग खोल लिया। दोस्तों चलिए दोस्तों, इसमें छाड़ा कैसे बैठाते हैं इस वीडियो में आपको हम दिखाते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों, प्लीज़। दोस्तों चलिए दोस्तों, हम दिखाते हैं इस वीडियो में।